वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रंजित मैथ्स। इस वीडियो का मेन मोटिव है जो बच्चे निराश हो गए हैं उनके उतने ही पढ़ाई में जितना वो पढ़ रखे हैं रेलवे में सिलेक्शन कैसे लेंगे उसी को यहाँ हम डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो मैं और मेरे कलीग सभी ने अपने एक्सपीरियंस शेयर किया है कि कैसे वो रेलवे में सेलेक्ट हुए हैं। आज मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स को यहाँ बताने वाला हूँ जिनके बिना सिलेक्शन पाना आसान नहीं होगा। मतलब अगर इन पॉइंट्स के बिना आप सेलेक्ट नहीं हो पाओगे, बहुत कम चांसेस है। और इन्हीं पॉइंट्स के बिया पर मैं रेलवे आरआरबी एनटीपीसी का जो पेपर हुआ था एसएम और गार्ड का, उसमें मैं 91% स्कोर किया था। आप यहाँ देख सकते हो, ये मेरा जो स्कोर कार्ड है रेलवे जो मेरा इलाहाबाद सेंटर पड़ा था उसमें आप देखो मेरा ये रंजीत कुमार स्कोर देख लो 19.96 जो नॉर्मलाइज स्कोर है। तो ऑब्वियस सी बात है, आप ये देख सकते हैं कि कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है इतना स्कोर लाना। हाँ, अगर आप कुछ प्रोसीजर्स को हैं, कुछ तरीके को अगर फॉलो करते हो तो देन आप इतना स्कोर इजीली कर पाओगे। तो अब हम उसके कुछ जो इम्पोर्टेंट प्रोसीजर है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। पॉइंट 1 जो हमारा मेन पॉइंट है, हमें नो नेगेटिव मार्किंग रखनी है। पहली बात, नो नेगेटिव मार्किंग। हमें मतलब ये है कि नेगेटिव क्वेश्चन नहीं करनी है। अगर जितना कम करो उतना बेहतर है। ऐसे तो कोई बच नहीं सकता, बट कोशिश करो कि 10 के भीतर करने का, मतलब 10 से कम होनी चाहिए। अगर 10 से कम नेगेटिव मार्किंग है तब सेफ जोन में हो। तो इस बात को ध्यान में रखना है कि नेगेटिव मार्किंग तो नाक से के बराबर हो, बहुत कम हो, और कर भी रहे हो तो 10 के अंदर रहे। अगर 10 से क्रॉस करो तो स्टॉप कर दो, बस क्वेश्चन बनाना बंद कर दो। अब हमें अटेम्प्ट कैसे करनी है, अटेम्प्ट का हमारा कैसे स्टार्ट करनी है, उसमें सबसे पहले आपको जीएस को अटेम्प्ट करना है। पहला आपका नंबर होगा जीएस, सेकंड नंबर पे आप रीजनिंग को करोगे, ठीक है, और थर्ड नंबर पे आप मैथ्स को करेंगे। बेशक अगर वो मिसलिनियस है तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, आप स्टार्ट करो जीएस सेक्शन को, पहले मैथ और रीजनिंग को स्किप करते जाओ और जीएस सेक्शन को आप बनाते जाओ। अगर रीजनिंग और के क्वेश्चन आपके माइंड पे आ जा रहे हैं तो बना दो रास्ते में, नहीं तो कोई बात नहीं, बट पहले जीएस को कंप्लीट करो, फिर रीजनिंग, फिर उसके बाद मैथ्स करना है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका थर्ड पॉइंट है, 100% अगर क्वेश्चंस जानते हो, क्वेश्चंस का आंसर आप जानते हो कि हम पढ़े हो और यही एकदम एग्जैक्ट आंसर है, कोई काट नहीं सकता, तो आपका इसको टिक करनी है, मतलब आंसर देनी है। 100% अननोन है, 100% नॉन, तो आपको इसको मतलब अटेम्प्ट करनी है। 100% अननोन है, नहीं छूना है, इसको छूना ही नहीं है, यही आपका नेगेटिव मार्किंग बढ़ाएगा। नहीं जानते हो, मैंने कभी सुना ही नहीं है, कभी पढ़ा नहीं है, नहीं छूना है। 50% तो क्वेश्चन आते हैं कि 2 उसके जो ऑप्शन है आप जानते हो और 2 नहीं जानते हो, तो आपको क्या है, ये आपका रिस्क है, ये रिस्क जोन में आता है। इसको तभी अटेम्प्ट करना है जब आपको मैक्सिमम 60 से 70 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करनी है, ध्यान रखनी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, 60 से 70 क्वेश्चन, अगर 60 और 70 के बीच में आप क्वेश्चन कर लिए बस स्टॉप, आपको एक भी आगे नहीं बढ़ना है, यहाँ तक स्टॉप हो जाना है। अगर इसके बीच में आप नहीं आ पाए हो तो ये 50-50 वाला आप रिस्क उस वक्त ले सकती हो, वो भी ज़्यादा नहीं, 4 से 5 ही रिस्क लेना, ज़्यादा नहीं, 4 से 5 रिस्क में लेना। एक क्वेश्चन आता है कन्फर्म। कभी क्वेश्चन है हम पढ़े हैं, कभी हम उस क्वेश्चन को कभी पढ़े हैं बट अभी श्योर, मतलब श्योर नहीं है, ध्यान में नहीं आ रहा, लेकिन इतना है अंदर कि ये क्वेश्चंस का ये आंसर एकदम 100% है। कभी कभी ऐसा आता है कि रिसेंटली नहीं पढ़े लेकिन कभी पढ़े हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप, ये भी रिस्क में आता है, आप तभी लगाओगे जब आपके पास यही क्राइटेरिया, जब 60 और 70 नहीं पहुंच रहा है तब, यानी रिस्क तभी खेलनी है आपको। 4 से 5 ये तो क्वेश्चन 2 से 3 ही ऐसे होते हैं, तो आपको तभी रिस्क खेलना है। इस तरह क्वेश्चन को आप रिस्क खेल लो और आपका मेन टारगेट 60 से और 70 के बीच में होनी चाहिए। बस जितना कम करने की कोशिश करो उतना करो, मतलब गलती नहीं करनी। अगर 80 कर ले रहे हो, 90 कर लो, कोई बात नहीं, लेकिन वो सही होनी चाहिए, तो उतना चांसेस कम होता है, उतना जाना। क्योंकि नॉर्मलाइज स्कोर में आपका सबसे मेन मोटिव होना चाहिए कि आप कम से कम क्वेश्चन करो ताकि गलती कम से कम हो। चौथा पॉइंट है, अगर टफ क्वेश्चन बीच में आ रहे हैं, टफ क्वेश्चन अगर बीच में आ रहे हैं क्वेश्चन और आपको क्लियर नहीं हो रहे हैं, तो आपको आगे बढ़ जाना है, आगे बढ़े। टफ क्वेश्चन अगर आप बीच में आ जा रहे हैं और आप क्लियर नहीं हो पा रहे, या जीएस का है या मैथ्स का है, उसको आगे बढ़े, रिव्यू डालकर आगे बढ़ जाए। बाद में अगर टाइम मिलता है तो उसको चेक करें, अगर दिमाग में आया तो करो, नहीं तो 100% नहीं जानते छोड़ दो, सिंपल सी बात है। इस अभी तक जो मैंने बताया था, इस सारे प्रोसीजर को आपको ध्यान रखना है।
नेगेटिव मार्किंग नहीं रखनी है, अगर हो भी रही है तो 10 के भीतर रखो। अटेम्प्ट पहले जीएस का करो, फिर रीजनिंग, फिर मैथ। 100% नहीं जानते हो उसको आपको नहीं छूना है, और 100% जानते हो तो उसको छूना है। 50-50 है तो उसको रिस्क है, तभी यूज करो जब 60 से 70 क्वेश्चन आप सेफ जोन में आ चुके हो, 60 क्वेश्चन तक कर चुके हो, तो आप रिस्क मत लो। कंफर्म रिस्क, वो भी कंफर्म कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कभी हम पढ़े हैं, रिसेंटली नहीं पढ़े हैं लेकिन कभी पढ़े हैं और मुझे क्लियर है कि हाँ ये क्वेश्चन सही है, तो उस पर आप रिस्क लो। टफ क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसको छोड़ के आगे बढ़ो। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिसको आपको ध्यान रखना है, पेपर में इसे यूटिलाइज करना है। फिफ्थ जो सबसे VBI, और इसके बिना तो सिलेक्शन संभव ही नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट है, और इसका ये है कि मैथ्स और रीजनिंग में आपको 100% स्कोर करनी है। अगर 100% स्कोर नहीं कर रहे हो तो समझो कि चांसेस कम है सिलेक्शन की। सिंपल सी बातें मैं बता रहा हूँ। इसका रीजन क्या है, अब देखो जीएस के क्वेश्चन सब बच्चों का एवरेज होता है, कोई बहुत ज़्यादा नहीं स्कोर कर सकता है। सारे का स्कोर बनता है मैथ्स और रीजनिंग में। अगर 100% स्कोर आप कर दिए तो जीएस में सबका एवरेज होता है। अगर मान लो 40 क्वेश्चन है तो बहुत जो पढ़ रखा है वो 25 क्वेश्चन मारेगा, उससे बहुत ज़्यादा पढ़ रखा तो 28 मारेगा, उससे ज़्यादा कोई नहीं मारेगा, और आप 20-22 मारोगे तो एवरेज मार्किंग नहीं है। 3-4 मार्क्स इधर उधर से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो स्कोर कहाँ आपका ये होता है, वहाँ मतलब 2 बच्चों में कहाँ जजमेंट चालू होगी, वो मैथ्स और रीजनिंग में होगी। जिसने 100% मैथ और रीजनिंग किया उसका सिलेक्शन पक्का है। तो इसलिए इसको आपको ध्यान रखना है, मैथ्स और रीजनिंग 100% स्कोर होनी चाहिए। हाँ बेशक एक आध 2 क्वेश्चन छूट रहा है कोई बात नहीं है, लेकिन कोशिश ये रखना कि भैया मैं 100 में 100, 100 में 100 मारूँ। मतलब मैथ और रीजनिंग 30 से 40 के बीच में ही आएंगे तो उतना कंप्लीट करना है। हाँ अगर आप 100%, ये भी जानना है कि 100% स्कोर कैसे होगा। अगर 100% स्कोर करना चाहते हैं तो अभी आपको करंट जो कंसेप्ट चल रहे हैं मार्केट में, जो अभी लेटेस्ट कंसेप्ट है, आपको वही पौराणिक तरीका से नहीं, जो करंट कंसेप्ट चल रहा है उसके थ्रू चलते हो तो 100% चांस है कि आप 100% मैथ के स्कोर कर पाओगे। अगर आप पिछले तरह के मतलब पौराणिक कंसेप्ट को लेकर चल रहे हो तो भूल जाओ, आपसे किसी तरह नहीं करोगे तो 5 से 7 क्वेश्चन 10 क्वेश्चन छूटेंगे, जो सिलेक्शन के लिए मतलब सबसे वीक पॉइंट माना जाता है। तो आप करंट कंसेप्ट को लेकर पहले फॉलो करना चालू करो। दूसरी चीज़ है, इसका एरिया बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम है। तो मेरा जो चैनल है रंजीत मैथ्स जो मेरा चैनल है उस पर आप जाओ, बहुत सारे वीडियोस जो स्पेशली रेलवे ग्रुप डी और रेलवे टेक्नीशियन को ध्यान में रख के बनाए गए, जिसमें मैथ और रीजनिंग के बहुत सारे वीडियोस हैं, उनके क्वेश्चंस को सॉल्व करो। अगर आप उनके क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हो, जो स्पेशली रेलवे के ध्यान में रख के बनाया गया है, हम लोगों ने उस के क्वेश्चंस को, एक भी क्वेश्चंस जो हार्ड नहीं है, बस वो रेलवे को ध्यान में रख के ही बनाया गया, उससे ही रेलवे के क्वेश्चंस पैटर्न बताया गया है, उस पे ही पैटर्न पे ही क्वेश्चंस आएंगे। तो आपको वो क्वेश्चन को सॉल्व करो। अगर आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हो विद इन टाइम में, बहुत मतलब टाइम को ध्यान में रखते हुए भी अगर क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हो तो समझो आप 80% आपकी तैयारी हो चुकी है और आप बहुत क्लोज हो सिलेक्शन में। तो इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। और मैं बस यही कहूँगा कि आप एक बार इन वीडियोस के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करो। अगर आपको ये क्वेश्चंस सॉल्व कर पा रहे हो और विद इन समय में हो, प्रॉपर टाइम में, तो आप समझो कि आपका सिलेक्शन चांसेस बहुत ज़्यादा है। 80% मैं बोल दिया कि आपकी सिलेक्शन की चांसेस ज़्यादा है। और इस वीडियो को मैं इसलिए आपको प्रेफर कर रहा हूँ कि इसमें लेटेस्ट कंसेप्ट को बताया गया, जिसको बनाने में कोई भी ऐसा क्वेश्चन है जिसको 1 मिनट से ज़्यादा लग जाए, मतलब विद इन 30 सेकेंड के भीतर सारे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। तो आप उस एक बार उस कॉन्सेप्ट को जरूर देखें। इसके बाद मैं आपसे यही कहूँगा कि ये सारे पॉइंट्स को आप ध्यान रखो जो इम्पोर्टेंट है, और इनको सबसे इम्पोर्टेंट है कि इन सारे पॉइंट्स को आपको ध्यान रखना है। और अगर आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं, जो मेरे लेटेस्ट कंसेप्ट हैं या नए नए जो वीडियोस आ रहे हैं उसको से अगर जुड़ना चाहते हैं तो नीचे रेड बटन, लाल बटन है, रेड सब्सक्राइब बटन है, उसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे जो भी नई वीडियोस आए उसका अपडेशन आपको मिल जाए। और मेरे जो भी रेलवे से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हैं जो इम्पोर्टेंट है वो आप मिस ना कर पाए। दूसरी बात, आप इस वीडियोस को अपने दोस्तों और जो भी ग्रुप्स हैं उनमें शेयर करो ताकि जो भी बच्चे निराश हो रखे हैं वो इस वीडियो से उसका बेनिफिट उठा सके, ताकि उन्हें भी मतलब एक जो निराशा है वो उससे मतलब छुटकारा पाए, और अगर सेलेक्ट हो जा रहा है तो आज के समय में सबसे बड़ी बात है। तो बस मेरा यही मोटिव है कि आप लोग सिलेक्शन पाओ और बस कंसेप्ट को थोड़ा फॉलो करो, आप पौराणिक तरीका को छोड़ो, नहीं तो सिलेक्शन संभव नहीं है। ओके।
चलो धन्यवाद।